हेलो दोस्तों, कैसे हैं? अच्छे हैं ना? ये देखिए मेरे कितने सारे टॉयज़ हैं। काफ़ी रंग बिरंगे टॉयज़ हैं मेरे पास। अब इनके नाम तो मुझे पता ही नहीं, तो मैं ये नाम कहाँ से पता करूँ? तो चलिए चलते हैं हम एक बेबी टीचर के पास। तो चलें? हेलो दोस्तों, कैसे हैं? ये देखो, मेरे पास कुछ है। ये है मेरा एलिफेंट। अच्छा है। और क्या है मेरे पास? ये है मेरे पास पाइनएप्पल। और क्या है? बुलडोजर। और क्या है मेरे पास? कार। और क्या है ये? मिक्सर ट्रक। और क्या है मेरे पास? ट्रैक्टर। और क्या है ये? मेरे पास साइकिल है। इसकी तो पीछे टंकी भी है। हाँ, अच्छी है ना? ये देखो, मेरे पास रेसिंग कार भी है। और क्या है मेरे पास? वाटर टैंक है ये। और क्या है मेरे पास? मैंगो है और बनाना है। चिड़िया भी है। ये है मेरा बनाना। मैंने पहले बोल दिया शायद। ये देखो मेरी गन। ओह, ये मेरी गिल्ली। ओके दोस्तों, मैं मिलती हूँ फिर से। बाय।